हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस वीडियो में। आज मैं आपको बताऊंगी, सबसे पहले तो ये मेरा बजरी हाउस है और ये देखिए, हाँ डेली ही देखते हैं आप लोग। ये देखिए, ये कैल्शियम खा रहा है। ये देखिए, ऐसे ही खाते हैं ये लोग कैल्शियम। कल इनके पानी में हमने मल्टीविटामिन मिलाया था, आज नहीं मिलाया है। डेली नहीं देते हैं, डेली इन्हें खास ज़रूरत भी नहीं है। ब्रीड का टाइम होता है तब इन्हें दिया जाता है डेली। वैसे तो हम डेली नहीं देते हैं, ब्रीड का टाइम चल भी रहा है, पर ठीक है, कल दे दिया था तो आज स्किप कर दिया। और ये देखिए मेरे बजरी पैरेट्स, इन्हें तो बस लड़ना ही रहता है कि जैसे ही कुछ करो तो ये लड़ना शुरू कर देते हैं। ये देखिए कैसे देख रहा है। ये कैल्शियम खा के आया है अभी। कैसा लग रहा है आपको मेरा ये वाला पैरेट? अगर अच्छा लग रहा है तो बताइएगा कमेंट में। हाँ, लेकिन ये हमें बहुत पसंद है, बहुत प्यारा लगता है ये हमें, और बहुत अच्छा भी है। ये खेलता बहुत है ये हमारे साथ, खिलाते रहते हैं हम लोग। वो देखिए पीछे एक बच्चा बैठा है, वो पीछे बैठी है, और ऊपर भी बहुत सारे बैठे हैं। ये जो आपको दिख रहे हैं, ये हमने इनके लिए झूले लगाए हैं ताकि बच्चे जो है एंजॉयमेंट कर सकें अपना। ये देखिए, और ऊपर भी हैं, लाइन से बैठे हुए हैं ये देखिए। और आज इसके खाने में हमने क्या रखा है दिखाते हैं आपको। आज इसके खाने में हमने दिया है इन्हें आलू की सब्जी। वही जो हम बनाते हैं वो सब दे देते हैं खाने के लिए। बस मीठा इन लोग पसंद नहीं करते हैं क्योंकि ये पैरेट है, तो थोड़ा सा स्पाइसी चीज़ें इन्हें पसंद है। तो बच्चों के टिफ़िन में बनाई थी तो वही मैंने रख दी, और देखिए ये खाएगा। आलू की सब्जी इन्हें बहुत पसंद है, आलू बहुत पसंद है इन्हें। किसी भी फॉर्म में इन्हें दे दो बना के तो ये लोग खा लेते हैं, बहुत अच्छा लगता है इनको। और इनका मेनू रहता है कि मैं डेली इनको क्या हेल्दी खिला सकूं ताकि हमारे बर्ड्स जो हैं वो हेल्दी रहें और अच्छे से खेलें, इंजॉय करें। ये देखिए, अब एक आया है, ये दोनों मेल हैं क्योंकि ये काफ़ी टाइम से हमारे पास हैं, तो हम इन्हें पहचानते हैं कि ये मेल है। और जो अभी छोटे छोटे हुए हैं वो अभी नहीं पहचान पाते हैं कि वो मेल हैं या फीमेल हैं। इनकी जो पहचान करने की वो होती है, तो इनकी नोज़ से हम पहचानते हैं इन्हें कि नोज़, जैसे ये देखिए, ये ग्रीन वाला पैरेट है, इसकी नोज़ देखिए ये ब्लू हो रही है क्योंकि ये इससे बड़ा है। ये वाइट वाला जो है इससे बड़ा है ये, तो इसकी नोज़ जो है वो पहले ब्लू हो गई। ये जो है ये बच्चा है, ये जो है ये वाइट वाले का बच्चा है। ये अभी हुआ था। ये 40 दिन में ये बराबर के हो जाते हैं, उड़ने लगते हैं, खाने लगते हैं, बैठने लगते हैं अच्छे से, आप पहचान भी नहीं पाएंगे। हाँ, लेकिन हम रखते हैं इन्हें। वो देखिए, वो लड़ाई करके जो है अपनी मटके के अंदर चली गई क्योंकि इसने अपने एग लेकर रखे हैं। दिखाते हैं आपको, ये देखिए, इसके पास एक इसका बेबी भी है। और लड़ाई कर रही है आजकल ये, बहुत ज़्यादा लड़ाई इसीलिए कर रही है क्योंकि इसे लगता है कि मतलब कोई हमारे मटके में जो है आसपास ना भटके, और काफ़ी लड़ाई कर रही है ये। अब ये इन्हें बहुत पसंद है, देखिएगा शाम तक ये है पूरे आलू जो है आधे कर देंगे। तो जो भी मैं बनाती हूँ इनको अक्सर दे देती हूँ कि इनका मेन्यू रहता है कि क्या देना है क्या नहीं। लड़ाई कंटिन्यू है इनकी, कंटिन्यू होगी इनकी लड़ाई क्योंकि इन्हें पता चल गया कि हम इनकी वीडियो बना रहे हैं। तो ये देखिए, ये एक तरफ इनका जो है हमने दाना भी रख दिया है। ये जो है ये मटके से निकल के आई है अभी। ये दोनों सेम है, पर ऐसा नहीं है कि जैसा सेम पैरेट है उसका बेबी वैसा ही होगा, वो किसी भी कलर का निकल आता है। ये देखिए, इसकी नाक आपको दिख रही है, ये पीछे जो वाइट और ब्लू है, इसकी नोज़ जो है वो ब्राउन है। इन द सेंस ये जो है अभी और अंडे देगी,
तो इन लोग थोड़े थोड़े करके अपने अंडे रखते रहते हैं, उसमें से बच्चे निकालेंगे, फिर अपने बचा के रख लेते हैं, पता नहीं कैसे क्या है। अगर आपको वैसे भी कोई जानकारी चाहिए तो आप कमेंट में मुझसे पूछ सकते हैं। और अगर आपको मेरा वीडियो जो है पसंद आ रहा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर लीजिए और कमेंट करके बताइए आपको मेरा कौन सा सबसे प्यारा लगता है पैरेट। मुझे तो ये ग्रीन वाला जो पैरेट है ये मुझे बहुत अच्छा लगता है। इसका नाम एक्चुअली हमने जो है चुन्नू रखा था। पहले हम लोग इसका नाम रखते थे, लेकिन अब क्या है कि बहुत सारे पैरेट्स हो गए हैं तो नहीं रख पाते हैं। ये देखिए ये खा रहे हैं, खाने में खूब लड़ाई होगी इनकी। एक्चुअली हम इनको जो है इसीलिए हम इनको जो है बड़ी प्लेट रख देते हैं ताकि ये चारों तरफ बैठ के जो है खा पाए। और ये जो आपको मटकी दिख रही है जिसके अंदर एक फ़ीमेल गई थी, और वो देखिए वो खाना लेके गया है अपनी मेल फ्रेंड के लिए, फीमेल फ्रेंड के लिए लेके गया। मेल तो वो खुद ही है। कहाँ चली गई उसकी फीमेल फ्रेंड, पता नहीं, कहीं वेट कर रही होगी इसका खाने के लिए। ये बैठी है, ये नहीं है, इसकी नोज़ एक्चुअली ब्राउन नहीं है, ये नहीं है। और खाना लेके जाते हैं वो तो मटकी में ही बैठी रहती हैं। और फिर मेल जो है वो फीमेल को देगा, फीमेल जो है अपने बच्चे को खिला देगी। ये इनका तरीका होता है। और अगर मेल नहीं लेके आया, मेल या बिज़ी है या खेल रहा है, तो फिर फीमेल खुद आती है लेने के लिए। पर मेल की यही ड्यूटी होती है कि वो खाना जो है अपनी फीमेल को जो है लेके जाए। ये देखिए ये न्यू पैरेट आ गया। और आपको मेरा वीडियो कैसा लग रहा है प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे अच्छा भी लगेगा कि आप कमेंट कर रहे हैं और आपको मेरा वीडियो जो है वो पसंद आ रहे हैं। और मेरे पैरेट से आप बहुत प्यार करते हैं, ये भी पता चलेगा मुझे आपके कमेंट से। ये देखिए ये दूसरा है, ये जो झांक रहा है ये दूसरा है। ये देखिए ऐसे लड़ाई करते रहते हैं इन लोग अपने। ये देखिए बस इनकी यही होड़ रहती है कि भाई एक दूसरे ना खा पाएँ। कभी कभी प्यार से खा भी लेते हैं। अब ये छोटे बच्चे क्या करेंगे, ये बड़े जो पैरेट्स हैं ये खा लेते हैं और जो छोटे रहते हैं उन्हें मारते हैं ये। तो छोटे वाले क्या करेंगे, अपना जो है उठा उठा के साइड में रख लेंगे, फिर बैठ के खाएंगे। ये देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं ये खाते हुए। चलिए ठीक है, आज के लिए इतना ही। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बहुत सारा प्यार दीजिए आप मेरे चैनल को, ताकि मैं आगे बढ़ पाऊँ।